हाय फ्रेंड्स, इंडिया की फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके चेस्ट में ज़्यादा बलगम है, ज़्यादा आपको खांसी है, गीली खांसी है, आपको सांस लेने की तकलीफ हो रही है, आप ठीक से सांस नहीं ले पा रहे ताकि आपके चेस्ट में ज़्यादा कंजेशन है, बलगम मौजूद है, उसे आप निकालना चाहते हो तो इससे बढ़कर आपको कोई प्रोडक्ट नहीं मिलेगा। देखिए दोस्तों, टोरेंट फार्मा का बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है जो कि शुगर फ्री है। नाम है कॉर्डिन येलेस। कॉर्डिन येलेस में 3 कंटेंट है, लिवोसाल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सोल और गुआफेनिसिन। दोस्तों, 3 कंटेंट से बना यह मेडिसिन आपके बलगम को पतला करता है, बलगम को लिक्विफाई करता है, उसे छोटे छोटे पार्टिकल्स में तब्दील करता है। बस पतला हुआ कफ आपको खासकर बाहर निकालना है। जिन्हें भी चेस्ट कंजेशन है, बलगम ज़्यादा जमा है, गीली खांसी है, कफिंग करते समय कफ निकल रहा है, तो उनके लिए साक्षात वरदान से ये कम नहीं है। 100 ml की बोतल मेरे हाथ में आप देख रहे हो, 98 रुपये इसकी कॉस्ट है। कॉर्डियलिस इसका नाम है। देखिए दोस्तों, शेड्यूल एज ड्रग है, डॉक्टर की सलाह से देना है। इसका डोज है 7.5 ml, दिन में से 3 बार। बड़े व्यक्तियों के लिए, छोटे व्यक्तियों के लिए, छोटे बच्चों के लिए आप डॉक्टर की सलाह से देना। बड़े व्यक्ति भी, अगर आपको कोई अस्थमा की पहली मेडिसिन चालू है तो इसे कंटिन्यू करें। इसे पीना है कि नहीं, सब डॉक्टर से पूछकर आपको देना है। देखिए दोस्तों, ये जेनरिक मेडिसिन है, नाम है कॉर्डियलिस सिरप। सारा प्रोपोर्शन यहाँ पर लिखा है। लिवोसाल्बुटामोल है 1%, एम्ब्रोक्सोल है 30% और गुआफेनिसिन है 50 मिलीग्राम। 100 ml की बोतल है जो आपको आसानी से नज़दीकी आपके मेडिकल स्टोर पे मिलेगी। जेनरिक होने के कारण बहुत ही कम रेट में आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, मैं प्रोडक्ट इस्तेमाल कर चुका हूँ, रिजल्ट बेमिसाल है। साइड इफेक्ट है, अगर आपने ज़्यादा डोज दिया तो हाथ पैरों में कंपन आ सकता है, शिवरिंग हो सकती है या फिर सिर चकरा सकता है। अगर ऐसी तकलीफ आपको हो रही है तो तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए, जो डॉक्टर आपकी हेल्प करेगा। कॉर्डिन येलेस सिरप शुगर फ्री है, डायबिटिक पेशेंट ले सकते हैं। बच्चों के लिए देने से पहले या फिर किसी व्यक्ति को देने से पहले बोतल को अच्छी तरह से हिलाकर आपको पिलाना है। डॉक्टर की सलाह से इसे इस्तेमाल किया तो ज़्यादा ज़्यादा ये सेफ रहेगा। अगर आपको ये वीडियो दी हुई जानकारी पसंद है तो लाइक शेयर करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।